हेलो गाइस, आप देख रहे हैं टेक्निकल शांतनु चैनल। आज हम बात करने वाले हैं कि जियो फ़ोन की रिंगटोन की जो प्रॉब्लम है उसके बारे में। एक्चुअली ये अगर आप जियो फ़ोन इस्तेमाल करते हैं, आपको पता ही होगा कि जियो फ़ोन में बहुत सारी प्रॉब्लम आ रहा है जो कि सॉफ्टवेयर में और एक हार्डवेयर में। जो हार्डवेयर जो है मेनली वो आपकी सर्किट बोर्ड में प्रॉब्लम हो सकता है, और जो सॉफ्टवेयर में प्रॉब्लम है वो आपकी फ़ोन की सॉफ्टवेयर से ही हो सकता है, जिसकी वजह से आपका फ़ोन का रिंगटोन नहीं बज रहा है। ठीक है, कोई वॉल्यूम की दबा रहा है कि कोई साउंड नहीं हो रहा है, बात कर रहे हैं तो सुन पा रहे हैं, पर कोई कॉल आया तो रिंगटोन नहीं बज रहा है। तो इसका प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने फ़ोन की सेटिंग पे गया, सेटिंग से मीडिया को भी फुल ऑन कर दिया, रिंगटोन अलर्ट भी फुल ऑन कर दूंगा। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने फुल कर दिया, फिर भी कोई साउंड नहीं आएगा। वीडियो लास्ट तक देखते रहिए, आपको पता चल जाएगा और ये बिल्कुल सही तरीके से ठीक भी हो जाएगा। अगर आपको फ़ोन में ये सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम हो रहा है तो आप खुद ही ठीक कर सकते हैं, और अगर आपका सॉफ्टवेयर की आपकी फ़ोन के हार्डवेयर से प्रॉब्लम हो रहा है तो आप जियो की केयर से इसे ठीक कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यूट्यूब खोला और यूट्यूब से भी कोई साउंड नहीं आएगा। मैं कुछ भी प्ले करके दिखा रहा हूँ, मान लीजिए मैं इस वीडियो को ही प्ले कर रहा हूँ। ठीक है, इस वीडियो को मैंने प्ले करने के लिए ऑन किया, अभी देखिए कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। मैंने वॉल्यूम की क्यों मैंने फुल वॉल्यूम डाला, पर नहीं ना कोई साउंड आ रहा है, ना फ्रंट स्पीकर में साउंड आ रहा है, ना बैक स्पीकर में भी साउंड नहीं आ रहा है। तो चलिए फिर से मैं सेटिंग पे जाऊंगा, और सेटिंग से यहाँ पे देख सकते हैं मैंने साउंड भी फुल डाला हुआ है। साउंड अगर ऐसा भी हो कि आपका रिंगटोन जो सेटिंग्स है वो अनसेव हो रहा है, ठीक है, अनसेव भी नहीं हो रहा है क्योंकि ये सेव होके रह रहा है। फुल साउंड है, फुल आराम वॉल्यूम भी फुल है, मीडिया वॉल्यूम भी फुल है, पर ये प्रॉब्लम हो रहा है बिल्कुल सही टू सही। मैंने एक बार फ़ोन को रीस्टार्ट करके देखता हूँ ये क्या होता है। मैं खुद दिखा रहा हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं मैंने फ़ोन को रीस्टार्ट में डाला, ये एकदम बिल्कुल सही नया फ़ोन है मेरा, पर इसका साउंड नहीं आ रहा है। तो अब देख सकते हैं यहाँ पे रीस्टार्ट होने के बाद क्या हो देखते हैं, तो वॉल्यूम ठीक हो जाएगा तो अच्छा है, तो नहीं हुआ तो इसको केयर में डालना पड़ेगा, केयर में ले जाना पड़ेगा, इसको जियो की केयर से ही इसको मैकेनिक से ठीक करना पड़ेगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरा फ़ोन ऑन हो गया, पर मैंने दूसरी बार इसको चेक करूँगा कि यूट्यूब और सेटिंग पे जाके कि वहाँ से भी ये साउंड हो रहा है कि नहीं। मेरे पास अभी दूसरा कोई फ़ोन नहीं है कि फ़ोन करके दिखाओ आपको। तो चलिए अब ये फ़ोन ऑन हो जाएगा। जियो फ़ोन है तो इसीलिए थोड़ा ऑन होने की टाइम लेता है। तो चलिए यहाँ पे ऑन हो गया। अब मैं यूट्यूब में जाके इसको साउंड चेक कराता हूँ। इसका जो साउंड है वो मैं चेक करा रहा हूँ। तो चलिए कुछ भी प्ले कर रहा हूँ यहाँ पे, तो देख सकते हैं यहाँ पे साउंड हो रहा है, बिल्कुल फुल साउंड आ रहा है, बिल्कुल एकदम सही तरीके से साउंड आ रहा है। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। चलिए बाय बाय।